नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। आप देख सकते हो ये न्यू ओप्पो रिंगटोन ऐप है। 2021 में रिलीज हुई है ये ऐप। आप इसको डाउनलोड करके देखो एक बार क्या दिखाता है ये। हम डाउनलोड कर रहे हैं इसको। ये डाउनलोड हो रही है मेरे फ़ोन में। ये ओप्पो की रिंगटोन ऐप है। हम चेक कर लेते हैं कि इसमें अंदर क्या क्या चीज़ है, क्या खूबी दे रखी है। ये मेरे में इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम आगे बढ़ लेते हैं। आगे बढ़ने के बाद ये हमने ओपन कर दिए। ओपन करने के बाद में हमें इस तरह से ये दिखा रहा है। कैंसिल कर देते हैं हम इसको, फिर ऐसे कर लेते हैं। रिंगटोन सेट अलार्म, ये हम थोड़ा सा बैक कर देते हैं। कैंसिल।